पाठ 13 चिड़ियाघर की सैर। पत्र जनकपुरी, नई दिल्ली, दिनांक 10 अगस्त 2017। प्रिय सखी अंजुम, कल हम सपरिवार चिड़ियाघर देखने गए थे। मैं कई दिनों से पापा से चिड़ियाघर देखने की जिद कर रही थी। कल सरकारी छुट्टी थी, अतः पापा मान गए। हम अपनी कार में बैठकर ठीक 10 बजे चिड़ियाघर पहुंच गए। हमने 4 टिकटें खरीदी और मुख्य द्वार से अंदर प्रवेश कर गए। यह तो तुम्हें पता ही है कि दिल्ली का चिड़ियाघर पुराने किले के निकट बना है। यह बहुत बड़े क्षेत्र में बना हुआ है। यहाँ विभिन्न प्रकार के पशु पक्षी हैं। आओ, इस पत्र के माध्यम से मैं तुम्हें चिड़ियाघर की सैर कराती हूँ। मुख्य द्वार से घुसते ही रंग बिरंगे पक्षियों के छोटे छोटे पिंजरे हैं। इनमें देश विदेश के अनेक पक्षी हैं। मुझे वहां का एक तोता बहुत प्यारा लगा। वह अपनी मीठी बोली से सभी दर्शकों का मन मोह रहा था। पिंजरों में तरह तरह की चिड़ियां चहचहा रही थीं। वहां हमने एक सफेद मोर भी देखा। वह सबसे हटकर अलग था। थोड़ा आगे चलकर मैंने एक विचित्र जानवर देखा। अरे, उसके पेट में एक थैली थी। थैली में उसका बच्चा था। मुझे बताया गया कि इस जानवर का नाम है कंगारू। उसके भागने का ढंग भी बड़ा निराला था। यह कंगारू गेहूं, फल, सब्जियां, पत्तियां और नरम नरम घास खाता है। सखी, चिड़ियाघर में मैंने एक भालू देखा जो एक छोटी पहाड़ी पर नाच रहा था। थोड़ा आगे चलने पर हाथी मिला। वहां हाथी की सवारी कराई जा रही थी। मैंने भी हाथी की सवारी का भरपूर मजा लिया। वहां मेरे पापा ने मेरा हाथी पर बैठे हुए फोटो भी खींचा। तुम तो जानती ही हो कि हाथी बड़ी मस्त चाल चलता है। हाथी के दांत भी बहुत कीमती होते हैं। मैं शेर देखना चाहती थी, अतः हम शेरों के बाड़े की ओर गए। वहां एक बड़े पिंजरे में शेर बंद था। वह दहाड़ रहा था। शायद वह भूखा था। उसे खाने के लिए मांस दिया जाता है। शेर को देखना रोमांचकारी अनुभव होता है। अब हमें भूख लगाई थी। हमने अपनी चादर बिछाई और खाने का टिफिन खोल लिया। सब ने मिलकर स्वादिष्ट भोजन का आनंद लिया। फिर आइसक्रीम खाई। फिर हमने हिरन और चीतल देखे। गैंडा भी हमें दिखाई दिया। अब तक हम थक चुके थे, अतः घर लौटने का मन बनाया और चिड़ियाघर से बाहर निकल आए। मैं पत्र यहीं समाप्त कर रही हूँ। अपने माता पिता को मेरा सादर प्रणाम कहना। तुम्हारी प्रिय सखी गरिमा।